जब आप अपनी आंखें खुली रखकर छींकते हैं, तो आपकी आंखें बाहर गिर सकती हैं, लेकिन यह सच नहीं है। देखिए, छींकने से आपके फेफड़ों से हवा आपकी नाक और मुंह से 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकलती है। और अगर आप अपनी आंखें खुली रखते हैं, तो दबाव से ऐसा लग सकता है कि वे बाहर फटने वाली हैं, लेकिन यह असंभव है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपकी आंखें आपकी आंखों के सॉकेट में मांसपेशियों और लिगामेंट्स द्वारा पकड़ी जाती हैं, जिससे वे बाहर नहीं गिरती।